कुरोना काल में पूरी दुनिया में मास्क पहनने पर जोड़ दिया जा रहा है जानकारों का कहना है कि मास्क पहनने से कुरोना संक्रमन की खत्रे को काफी हद तक टाला जा सकता है मगर लगातार कई घंटों तक मास्क पहनना भी घातक सावित हो सकता है ऐसा करने से लोगों को सांस और हृदय संबंधी समस्या के साथ कई अन्य दिक्कते भी आ रही है बताया जा रहा है कि कई घंटी तक लगातार मास्क पहनना या एक्सरसाइज करते वक्त मास्क पहनना सिहत के लिए घातक सावित हो रहा है इसे पैदा होने वाली विमारी को चिकिस्सा विग्यान में हाइपर केप निया कहा जाता है चिकिस्सा वैग्यानिकों के अनुसार मास्क पहनने के कारण किसी विव्यक्ति द्वारा छोड़ी गई कार्बन डाय उक्साइड दोबारा मूँ और नाक के जर्ये फेपरे में पहुँच जाती है और इस कारण स्वास्त के लिए दिक्कते पैदा होती है इसके लावा लंबे समय तक मास्क पहने रहने की वज़े से सिर्भारी होने, जी मचलाने और सांस संबंदी दिक्कतों के कारण लोग परिशान हो रहे हैं ऐसे लोगों को मास्क का इस्तिमाल कम करना चाहिए यानि कि जरूरत पढ़ने पर ही मास्क का इस्तिमाल करना चाहिए साथ ही अगर किसी को मास्क से दिकते हो रही है तो वैसे लोग भीडभार वाले इलाके से जाने से बचे इसके साथ ही घर में होने पर सामाने इस्तिती में मास्क लगाने से पढ़ेज करें घर से बाहर निकलने पर ही मास्क का वैसे लोग इस्तमाल करें जिकिसा जगत की जानकारों का कहना है कि लगातार मास्क पहने रहने की कारण लोगों को हाइपर केपनी या नामक बिमारी दिख रहे हैं इस बिमारी में सांस लेने में दिक्कत होना, बलड प्रिशर लो होना, रिदेगती का बढ़ना, आँखों में धुनलापन या कम दिखना, चक्कराना, सिल्भारी होना और बेहोस होना जैसे समस्याएं पैदा हो सकती है वहीं समस्याओं से निजात पाने के लिए मास्क पहनने के मामने में कुछ बातें लोगों को ध्यान रखनी चाहिए जानकारों का कहना है कि कुरोना संक्रमन से बचाओ के लिए मास्क पहनना तो जरूरी है मगर इसे लगातार कई घंटों तक पहनने से परहेज करना भी उचित है घर में अकेले रहने पर मास्क पहनने से परहेज करना चाहिए किसी भी इंसान को ऐसे ही समय में मास्क पहना चाहिए जब वो कहीं बाहर जा रहा हो या फिर जब वो किसी नजदीकी के संपर्क में आ रहा हो इसके अलावा एक और महत्वपूर्ण बात जो ध्यान में रखने वाली है वो ये कि मास्क पहन कर जॉगिंग ये एक्ससाइज नहीं करनी चाहिए क्योंकि ऐसा करने से स्वास्त संबंधी दिकते और भी बर सकती है बिग नियूज 24 इंटू 7 से संपदा चा झाल झाल